नमस्कार। एक न्यूली मैरिड कपल का हनीमून, लेकिन ये लव स्टोरी बन गई क्राइम थ्रिलर। राजा रघुवंशी, जिसका नया नया विवाह हुआ था, उसकी मौत ने सबको हिला के रख दिया। पुलिस ने मर्डर के केस में एक पिस्टल बरामद की है, मर्डर वेपन। अब तक 8 लोग हो चुके हैं अरेस्ट। शॉकिंग ट्विस्ट, कुछ अपने भी शामिल हो सकते हैं। राजा के रिश्तों के पीछे छुपी है एक डार्क मिस्ट्री। क्या ये सिर्फ एक अफेयर था या पूरा प्लान? इन्वेस्टिगेशन अब भी जारी है, पर सवाल वही, प्यार में धोखा था या साजिश का खेल? क्राइम की कहानियां सच के साथ फॉलो करो अभी। धन्यवाद।